हमारे में अगर आप काफिला देख सकते हैं तो ये सामने काफिला देखेगा और आपको पता लगेगा कि इस वक्त जो इमरान खान का जुनून है वो किस तरह से बोल रहे हैं, किस तरह जोशो वलवले के साथ इस वक्त इमरान खान के लिए इस वक्त जिला खैबर बाबे खैबर निकला हुआ है। ये मनाज़िर आप देख सकते हैं, ये उस आदमी की काबिश है, ये उस आदमी की कोशिश है जो उसने इतने सालों में KPK की आवाम को दिया, KPK की आवाम को सेहत कार्ड से लेकर शऊर दिया, उनका तहफ़्फ़ुज़ दिया और आज उसके लिए KPK निकल चुका है। मेरे पीछे आप आवाम देख सकते हैं कि जगह जगह रुक के रिसेप्शन हो रहा है। ये अवामी तादाद आप देख सकते हैं, सामने आप देखेंगे तो इस वक्त सुहेल अफरीदी, शफी जान, शाहिद खटक, मीना खान अफरीदी तमाम लोग यहाँ मौजूद हैं और ये आप मनाज़िर देख सकते हैं। काफिला अगर हम आपको दिखाएं तो इस वक्त मैं कैमरामैन से मोबाइल लेके आपको दिखाऊंगा। ये काफिला देख सकते हैं। के लोग कश्मीर का झंडा उठाए हुए इस वक्त तहरीक में शामिल हैं और ये स्ट्रीट मूवमेंट आप देख सकते हैं कि कश्मीरी भाई बहनों से जारी यकजहती करने के लिए इस वक्त निकले हुए हैं। ये आप देख सकते हैं, आवाम के जज्बात आप देख सकते हैं कि आवाम किस तरह से जोशो मसले के साथ मौजूदा हालात आपके सामने हैं कि इस वक्त आवाम का कितना बड़ा लश्कर जो है वो इस मौजूदा वक्त में ज़िला खैबर बाबे खैबर में निकला हुआ है। यहाँ पर आप बुजुर्गों के हालात देखिए कि किस कदर जोशो वलवले के साथ वो इस वक्त स्ट्रीट मूवमेंट का हिस्सा बन रहे हैं और ये स्ट्रीट मूवमेंट हो रही है 27 सितंबर के। अगर ये इस वक्त आप देखें तो जगह जगह पे रुके आवाम जो है उनके साथ जुड़ी चढ़ जा रही है और ओ भाई हम अपने मीडिया है, इधर मीडिया है, उतरो ये मंजर आप देख सकते हैं कि इस वक्त अवामी तादाद कितनी है और अवाम किस तरह से स्ट्रीट मूवमेंट निकल रही है। पैदल अवाम चल रही है, मोटरसाइकिलों पर आ रही है और इस वक्त सुहेल अफरीदी की जानिब से इस वक्त काफिले को लीड किया जा रहा है, लेकिन अवाम जो है वो इस वक्त इमरान अहमद खान न्याजी के लिए निकली हुई है। ये मंजर जो है आप इस वक्त देख सकते हैं नाज़रीन किराम, ये हालात आप देख सकते हैं कि अवाम जो है वो किस कदर जोशो वलवले के साथ इस वक्त निकली हुई है। तमाम तर चीज़ें आपके सामने हैं जो इस वक्त निकल के अवाम जो है अवामी बगावत कर रही है। देखें, एक बात आपने समझनी है कि इस वक्त इमरान खान के लिए ये जो लोग निकले हुए हैं ये क्यों इस वक्त इतने ज़्यादा डेस्परेट हैं कि जब भी इनको बुलाया जाता है ये इमरान खान के लिए निकलते हैं, इमरान खान के लिए आते हैं। ये वो जज्बा जुनून है कि तकरीबन 3 साल इमरान खान को हो गए होंगे जेल के अंदर, लेकिन अभी तक मौजूदा सूरत हाल में इमरान खान की ये जो जवान है ये हर बार इमरान खान की कॉल पर निकलते हैं। अगर मैं आपको ये मंजर दिखाऊं तो ये इस वक्त आप मंजर देख सकते हैं, सुहेल अफरीदी साहब सामने खड़े हुए हैं और ये इस वक्त जनाब आला ये मंजर आप देख सकते हैं कि अवाम जो है वो किस कदर जोशो वलवले के साथ यहाँ पर मौजूद है। जनाब आला ये आप हालात देख सकते हैं कि अवाम इस वक्त खड़ी भी है। ये आप बच्चे अगर देखें तो बच्चे इस वक्त जो हैं वो भी इस काफिले के साथ हैं, नौजवान इस वक्त काफिले में मौजूद हैं जो इस वक्त जो यहाँ पर मौजूद मिल रहे हैं। ये हालात आप देख सकते हैं कि ज़िला खैबर में किस तरह से जो अवाम है वो इस वक्त यहाँ पर आ रही है और ये जज्बा जुनून आप इनका देख सकते हैं कि किस कदर जज्बा और जुनून के साथ यहाँ पर आ रहे हैं। देखिए, इस वक्त अवाम की जो तादाद है वो आपको दिख रही है कि एक भारी तादाद में अवाम इस वक्त ज़िला खैबर के अंदर निकली हुई है, जहाँ पर जगह जगह पर अवाम निकल रही है। वो इस वक्त इमरान खान के लिए ये बता रही है कि हम 27 तारीख को निकलेंगे। स्ट्रीट मूवमेंट का पहला आगाज़ ज़िला खैबर से कर दिया गया। ये वही ज़िला खैबर है जहाँ के एक नौजवान के खिलाफ इस वक्त पूरी मीडिया खबर ये दे रही है कि जनाब उसने कोई गने चलाई हैं, गोलियाँ चलाई हैं। लेकिन मौजूदा सूरत हाल में अगर आप इस वक्त देखें तो ज़िला खैबर में एक होना चाहिए था, डर होना चाहिए था, एक कहने की फस्तायत होनी चाहिए थी, लेकिन जिस तरह से आवाम निकली है और आवाम ने सुहेल अफरीदी का वेलकम किया है, आप मंजर देख सकते हैं। ये मंजर आप सामने देख सकते हैं कि सुहेल अफरीदी के साथ इस वक्त कितनी बड़ी तादाद यहाँ पर मौजूद है, लेकिन ये आवाम इमरान अहमद खान न्याजी के लिए यहाँ पर मौजूद है। इमरान खान के लिए इस वक्त आवाम की तादाद आप देख सकते हैं, अवामी जज्बा आप देख सकते हैं जो इस वक्त यहाँ पर मौजूद है। इनसे ज़रा सवाल करेंगे, एक तरफा एक सवाल करेंगे इनसे कि इस वक्त अवाम यहाँ पर मौजूद है। 27 को आप लोग जाएंगे सुहेल के साथ? गोलियां चलने पर डरेंगे तो नहीं? हुकूमत को मानेंगे? हुकूमत नहीं मानेंगे। कब तक वापस नहीं आएंगे? जनाब आला
अवाम का जुनून जज्बा आप देख सकते हैं। ये अवामी इनकलाब है जो इस वक्त खैबर के अंदर मौजूद है और ये इनकलाब आप इस्लामाबाद की तरफ जा रहा है। आप लोग कहाँ जाएंगे? आप लोग कहाँ जाएंगे? कहाँ जाएंगे? क्यों जाएंगे? सीधा सीधा नहीं यार, अवामी जज्बात आप देख सकते हैं कि इस वक्त अवामी तादाद कितनी है और अवाम किस तरह से एक जज्बे के साथ यहाँ पर निकली हुई है। भाईजान, ये गोलियां चलती हैं, डर खौफ नहीं है गोलियों का? कोई डर नहीं, इंशाल्लाह हम एक अल्लाह से डरते हैं। ठीक है, अल्लाह से डरते हैं, एक अल्लाह से डरते हैं और किसी से नहीं डरते इंशाल्लाह ताला। जनाब आलाम बिल्कुल नहीं डरते, गोली कोई चीज नहीं है। गोलियों कोई चीज नहीं, बिल्कुल हमारा सीने बिल्कुल हाजिर है। डर सकता नहीं है। चौक दी चौक, हर चौक दी चौक, हम कबाइल लोग गोली से नहीं डरते। गोली से नहीं डरते। जनाब आला, ये मंजर आप देख लें, बच्चा भी यहाँ पर निकला हुआ है, इमरान खान की तस्वीर ली है इस वक्त। जनाब वो कह रहा मैं उर्दू नहीं समझ सकता, लेकिन आवाम आप देख सकते हैं कि जोशो अवलवल के साथ इस वक्त मैदान अवल में इस वक्त आ चुकी है और मैदान में इस वक्त किस तरह से खड़ी हुई है ये भी आप देख सकते हैं। याद रहे कि ये जितनी भी आवाम है ये इमरान अहमद खान न्याजी के लिए निकली हुई है, इमरान खान के लिए निकली हुई है। जनाब My belief is la ilaha illallah. There is no God and we will fight inshallah. जनाब इमरान खान का वो मशहूर कॉल जिसमें इमरान खान ने कहा था कि वी विल फाइट, वी नॉट सरेंडर। जनाब ये इस वक्त अवाम आप देख सकते हैं जो इस वक्त देखें 26 नवंबर के बाद जो गोलियां चली उस सब के बावजूद इस वक्त अवाम निकली हुई है और ये हालात आप देख लें कि कितनी बड़ी तादाद में इस वक्त अवाम निकली हुई है। जनाब आला, ये मंजर आप देख लें। माशाल्लाह आपको भी सलाम में, आप हक और सच के साथ है और अच्छी रिपोर्टिंग करते हैं, आपको सलूट पेश करते हैं। बहुत शुक्रिया, आपकी मोहब्बत है। ये इस वक्त अवाम आप देख सकते हैं कि सुहेल अफरीदी यहाँ पर मौजूद हैं। बार बार ये बात कही जाती है कि जनाब ये अवाम जो है वो डर और खौफ की शिकार हो चुकी है, ये अवाम अब निकलेगी नहीं, लेकिन आप अवाम की तादाद देख सकते हैं कि ये इमरान खान के लिए इस वक्त निकली हुई है और इमरान खान के लिए इतनी बड़ी तादाद में अगर अवाम निकलती है तो आप सोच लें कि इस वक्त मंजर कैसा होगा। मंजर आप इस वक्त देख सकते हैं कि मौजूदा सूरत हाल कैसी है और इस वक्त अवाम कितने जज्बे और जुनून के साथ निकली हुई है। आप अगर गाड़ी की तरफ देखेंगे तो सुहेल अफरीदी सेंटर में मौजूद हैं, साथ इकबाल अफरीदी साहब मौजूद हैं और शाहिद खटक साहब इस वक्त यहाँ मौजूद हैं और इस वक्त अवामी तादाद आप देख लें कि इस वक्त यहाँ पर मौजूद है। ये इस वक्त मंजर आप इस वक्त मनाजिर आप देख सकते हैं कि इस वक्त अवाम जो है वो सड़कों पर निकली हुई है। जिला खैबर में अवाम का जुनून इस वक्त बोल रहा है। जनाब आला, ये आप अवाम की तादाद देख सकते हैं कि इस वक्त अवामी जज्बा और जुनून यहाँ पर किस तरह बोल रहा है। ये मंजर आप इस वक्त देख सकते हैं जनाब आला, ये मंजर आपके सामने है जनाब आला। ये मंजर आप इस वक्त मुलाहिजा कर सकते हैं कि इस वक्त अवामी तादाद कितनी है और अवाम की तादाद के साथ इस वक्त सुहेल अफरीदी जिला खैबर में पहुंच चुके हैं और ये मंजर आप देख सकते हैं, ये मंजर आप देख सकते हैं। सुहेल अफरीदी इस वक्त जिला खैबर में पहुंच चुके हैं। नाज़रीन किराम, इमरान अहमद खान न्यासी के लिए इस वक्त अवाम यहाँ पर मौजूद है। ये आप अवाम को देख सकते हैं। हेलो, ये आप देख सकते हैं कि अवाम किस तरह से सुहेल अफरीदी के लिए इस वक्त सुहेल अफरीदी लीड कर रहे हैं, लेकिन इमरान खान के लिए किस तरह है ये जरा मुखातिब कीजिएगा। ये सामने आप देखिएगा कि अवाम किस तरह से यहाँ पर सुहेल अफरीदी के लिए यहाँ पर मौजूद है। इस वक्त आप देख सकते हैं कि इस वक्त अवाम किस तरह से सड़कों पर निकली हुई है। बच्चे जो है कश्मीर के इस वक्त झंडे लेकर निकले हुए हैं और ये तादाद आप देख सकते हैं कि अवामी तादाद इस वक्त किस कदर दोस्तों बलबले के सामने यहाँ पर खड़ी हुई है। ये